महकमे मौसमियात के मुताबिक जम्मू कश्मीर में अगले 12 घंटों के दौरान मजीद बारिश की पेशगोई की गई है। महकमे मौसमियात के मुताबिक जम्मू कश्मीर के कई हिस्सों में आमतौर पर अबरालूद मौसम के साथ वक्फे वक्फे से हल्की सी दरमियाना बारिश और ऊंची जगहों पर बर्फबारी की तवक्का है। महकमे मौसमियात ने खबरदार किया कि कश्मीर और जम्मू दोनों सूबों में चंद मकामात पर मुख्तसर बारिश हो सकती है। महकमे ने कहा है कि ज्यादा ऊंचाई वाले इलाकों और कलीदी पहाड़ी गुजरगाहों जिनमें जोजिला, सिंथन टॉप, मुगल रोड, साधना टॉप और राजदान टॉप पर ताज़ा बर्फबारी का इम्कान है, जो मुमकिन तौर पर ट्रैफिक की नकलो हरकत को मुतासर करेगा। 5 और 6 अप्रैल को मौसम में कदर बेहतरी मुतवक्का है। इस दौरान जुज़वी तौर पर अबरालूद आसमान और अलग थलग मकामात पर हल्की बारिश के इम्कान है। ताम 7 और 9 अप्रैल के दरमियान गरज चमक और तेज हवाओं के साथ हल्की से दरमियाना दर्जे की बारिश और ऊंचे इलाकों में बर्फबारी की पेशगोई की गई है। 10 और 11 अप्रैल को अलग थलग मकामात पर हल्की बारिश का एक और मुख्तसर सिलसिला हो सकता है, जबकि आमतौर पर 12 से 15 अप्रैल तक मौसम खुश्क रहने की तवक्का है। उधर खत्ते पीर पंचाल के जिला पूंछ के मंडी इलाके में भी शदीद बारिश, गैर मामूली साराबारी और तेज आंधी ने मामलाती जिंदगी को बुरी तरह मुतासर कर दिया है, जबकि सरहदी अजला पूंछ और राजौरी में भी मौसमी सूरत हाल ने आवाम को मुश्किलात से दो चार कर दिया। इतलात के मुताबिक मंडी और इसके मुल्हिका इलाकों में अचानक मौसम ने शिद्दत इख्तियार की, जहां मूसलाधार बारिश के साथ साथ बड़े साइज के ओले गिरे हैं और तेज हवाओं ने निज़ाम जिंदगी दरहम बरहम कर दिया। मकामी ज़राए का कहना है कि शदीद सालाबारी से फसलों को भी खातिर खा नुकसान पहुंचा, जिससे किसान तबका सख्त परेशान है। सड़कों पर पानी जमा होने के बायस ट्रैफिक की रवानी मुतासर हुई। राजौरी के मुख्तलिफ इलाकों में भी तेज बारिश और आंधी के बायस मामलात जिंदगी मुतासर रही। इंतजामिया ने सूरत हाल का जायजा लेते हुए मुतल्लिका महकमों को अलर्ट रहने की हिदायत जारी की है और आवाम से अपील की है कि वह गैर जरूरी सफर से गुरेज करे।